दोस्तों आपने ऐसे अलग अलग तरीके के साउंड इफेक्ट तो सुने ही होंगे। चलो इन्हें डाउनलोड कहाँ से करना है यह बताता हूँ। इस वीडियो को सेव कर लो नहीं तो भूल जाओगे। तो आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है और पहली साइट पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे और जो अलग से साउंड इफेक्ट चाहिए उसे सर्च भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर मोए मोए डाल देता हूँ और यहाँ आपको मोए मोए साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। अब इसे डाउनलोड करने के लिए इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं।